एक चोट दिल पर गहरी लगा गए, मानो मौत की सजा सुना गए। ये सच है कि ये जख्म अब कभी भरेगा नहीं, दिल चाह कर भी किसी से प्यार करेगा नहीं। हाँ, तेरे जाने से ये दुनिया बेगानी लगती है, मेरी दास्तान सुनने वालों को ये फकत एक कहानी लगती है। जख्म अब भी गहरा है, ताज़ा है और रहेगा हमेशा, देखने वालों को तो मेरी चोट भी पुरानी लगती है। ऐसा कोई दिन, कोई वक्त, कोई पल नहीं जाता जिसमें मुझे तेरा ख्याल नहीं आता। नींद से जैसे कोई दुश्मनी सी हो गई है, सीने में सांसों की कमी सी हो गई है। अब कोई और छुएगा तुझे ये सोचकर पल पल मरता रहता हूँ, नज़में लिखता हूँ और उसे रात भर पढ़ता रहता हूँ। अगर कभी मेरी यादों से तेरी आज़ादी हो जाए, अगर किसी और के साथ तेरी शादी हो जाए, तो हो सके तो मेरे इश्क का मुझे दाम देना, अपने बेटे को मेरा ही नाम देना। तड़पाने वाला क्या जाने इंतजार क्या होता है, अजी तड़पाने वाला क्या जाने इंतजार क्या होता है, और वक्त गुजारने वाला क्या जाने प्यार क्या होता है। कुछ लड़कियों की सबसे बड़ी गलतफहमी होती है कि हर लड़का उसके जिस्म का दीवाना होता है। दीदी, अब गंदे मोहल्ले में बिना मच्छरदानी के सोओगी, तो मच्छर तो काटेंगे ना। अपनी शादी का बुलावा देना, मैं आऊंगा जरूर, एक ही निवाला सही पर खाऊंगा जरूर। आखिर कब तक आंसुओं से पेट भरता रहूंगा, ऐसे कब तक तुझे याद करता रहूंगा। पूरी रात रुककर सातों फेरे देखूंगा मैं, वो सात वचन जब लोगी तुम, ईश्वर की कसम जब लोगी तुम, तुम्हारी आंखों में शर्म देखनी है मुझे, उस आग की लपटे भी चीख उठे, अग्नि इतनी गर्म देखनी है मुझे। उस दिन के बाद हर रात में नाचूंगा मैं, जिस दिन तुम्हारी बारात में नाचूंगा मैं। कोई पूछेगा कि रुखसती के वक्त ये आंखों में आंसू क्यों नहीं, मैं हंस कर कह दूंगा मेरे महबूब की शादी है, मैं नाचूं क्यों नहीं। मोबाइल में नेट ना हो तो चलाने में क्या मजा, मोबाइल में नेट ना हो तो चलाने में क्या मजा, लड़की में एटीट्यूड ना हो तो पटाने में क्या मजा। और एक बात और सुन ले मेरे यार, माँ कवि पोपटलाल जी कह गए कि लाइफ में तीन चीजों के पीछे कभी नहीं भागना चाहिए, बस, ट्रेन और छोकरी, एक गई दूसरी आती है, समझा। देसी बालक है ब्रो, यहाँ जिगरे चलते हैं, चलती नहीं बकवास। क्या देसी बालक है ब्रो, यहाँ जिगरे चलते हैं, चलती नहीं बकवास। और अपनी अकड़ लेकर आ जाइयो, इलाज है हमारे पास। अपना नाम इतना भी रोशन ना करो कि मोहल्ले में कोई भी लड़की भागे तो नाम तुम्हारा है। This is for my bestie. क्या मिसाल दूं मेरे दोस्त, तू कैसा है, तू कुत्ते जैसा नहीं, कुत्ता तू जैसा है। मेरी इतनी औकात नहीं, बापू तेरे पसीने का हिसाब चुका दूं, बस जिंदगी में इतना पैसा कमाना है, तुझ पर हंसने वालों को तेरे कदमों में झुका दूं। जो चला गया उसे जाने दो, के जो चला गया उसे जाने दो, धोखा खाकर निकले हैं, दो चार और आने दो। के हम कुत्तों के भोगने पर ध्यान नहीं देते, बस इसलिए मौन है। अजी, हम कुत्तों के भोगने पर ध्यान नहीं देते, बस इसलिए मौन है। और फॉलोवर्स देखकर औकात का अंदाजा मत लगा, एक बार शहर में घूम ले, पता चल जाएगा बाप कौन है। बेटा तू तो एटीट्यूड की बात कर ही मत, तेरा जहाँ पे खत्म होता है ना, मेरा शुरू ही वहां से होता है। गर्लफ्रेंड को गोरा करने का तरीका देख, कितनी गौर से सुन रहे, मुझे पता था तुमने काली पटा रखी होगी। कुछ लड़कियों की सबसे बड़ी गलतफहमी होती है कि हर लड़का उसके जिस्म का दीवाना होता है। दीदी, अब गंदे मोहल्ले में बिना मच्छरदानी के सोओगी, तो मच्छर तो काटेंगे ना। ना मिसबा है, ना माहिनूर है, ना अंबर है, ना इकरा का नंबर है, छी ये कैसा दिसंबर है। कमीने होंगे दोस्त तुम्हारे, मेरे भाई जैसे यार हैं, के कमीने होंगे दोस्त तुम्हारे, मेरे भाई जैसे यार हैं, और मेरी बुलाई थोड़ी संभल कर करना उनसे, हमेशा उनके लोड हथियार। के सब में कमियां हैं, यहाँ कोई बेहतरीन नहीं होता, बात नजरिए की है, कोई चेहरा हसीन नहीं होता। के सब में कमियां हैं, कोई यहाँ बेहतरीन नहीं होता, बात नजरिए की है, कोई चेहरा हसीन नहीं होता। जनाजे उठ चुके हैं इस कदर भरोसे के, अब कोई कसमें भी खा ले तो यकीन नहीं होता।
बातें तो बड़ी बड़ी कर दी, जब वक्त आया तो हौसला नहीं जुटा पाए। के जी बातें तो बड़ी बड़ी मार दी जनाब, जब वक्त आया तो हौसला नहीं जुटा पाए, और जो लोग हमारा फायदा उठा गए वो अपनी गिरी हुई सोच नहीं उठा पाए। सही या नहीं क्या लेना, हमने किसी को गलत नहीं बताया। अजी हम सही या नहीं क्या लेना, हमने कभी किसी को गलत नहीं बताया, और इसीलिए किसी से नहीं बनती हमारी, क्योंकि हमारे उसूलों ने हमें कभी झुकना नहीं सिखाया। हर जगह अपनी नहीं चलाते, कहना मान लेना चाहिए अपने बाप का। अजी हर जगह दादागिरी नहीं, कहना मान लेना चाहिए अपने बाप का। कोशिश करें कि हम ना बिगड़े, वरना हुलिया बिगड़ जाएगा आपका। यह तुम्हारी सोच की हिमाकत है, कि खुद को सब कुछ समझते हो, यह तुम्हारी सोच की हिमाकत है। मेरी बात का किसी को बुरा लगे तो लगे, मुझे तो सच बोलने की आदत है। लोगों को तो बात बनाने का बहाना चाहिए जनाब। जो इनके इशारों पर ना नाचे उसे बिगड़ा हुआ नाम दे रखा है। कि लोगों को तो बात बनाने का बहाना चाहिए जनाब। जो इनके इशारों पर ना नाचे उसे बिगड़ा हुआ नाम दे रखा है, और अपने माँ बाप की नजरों में सयूं बहुत है। इन दुनिया वालों का ठेका थोले रखा है। तुम्हारे सामने से गुजरेंगे ना बाल भी तुमसे बाका होगा, क्या तुम्हारे सामने से गुजरेंगे ना बाल भी तुमसे बाका होगा, और जब हमारी एंट्री होगी तो बेटे शोर नहीं धमाका होगा। उम्र छोटी है मेरी, पर घर के हालात जानता हूँ, स्प्लेंडर से चलता हूँ क्योंकि औकात जानता हूँ, और इतनी जल्दी जज मत कर मेरी जान, अपनी तकदीर बदल दूंगा इतना तो खुद को मानता हूँ। गर्लफ्रेंड तो मैं ही बना लूँ, पर वो क्या है ना, तुम्हारे भाई को नागिन पालने का शौक नहीं है। जब तेरी याद आती है हम चले आते हैं, मेरी जान हम सिर्फ तेरे लिए इंस्टाग्राम चलाते हैं। लड़कियां कभी एक से प्यार नहीं कर सकती, वो हमेशा एक से एक बेहतर की तलाश में रहती है। क्या गोली बंदूक हथियार, किसी से नहीं डरता मैं, और यारों के लिए तो जान भी दे दूंगा, पापा की परियों पे नहीं मरता मैं। तू जानता है मैं कौन हूँ? आंटी है तू। हम मैं बाजीगर सबसे अलग, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, आसमां लाए हो ले आओ जमी पर रख दो।